एक छोटे से गांव में एक पुराना कुआं था। उसी कुएं में एक मेंढक रहता था। वह बहुत खुश था और रोज कहता था, दुनिया बस यही कुआं है, इससे बाहर कुछ नहीं। एक दिन एक चिड़िया उड़ती उड़ती कुएं के पास आकर बैठी। मेंढक ने पूछा, तुम कहाँ से आई हो? चिड़िया बोली, मैं आसमान से आई हूं, बहुत बड़ी दुनिया है बाहर। मेंढक हंस पड़ा, अरे इससे बड़ी दुनिया क्या होगी, मेरा कुआं ही सब कुछ है। चिड़िया ने कहा, अगर तुम कभी बाहर निकलोगे तो समझोगे कि सीखना कभी खत्म नहीं होता। मेंढक चुप हो गया। पहली बार उसे लगा कि शायद वह गलत है। उस दिन से मेंढक रोज सोचने लगा, जो हमें पता है वही पूरी